एक नारियल के ऊंचे दरख्त पर एक खूबसूरत सब्ज तोता और इसकी मादा तूती ने अपना घोंसला बनाया। दोनों ने मिलकर शाखों और पत्तों से खूबसूरत सा घर बनाया और फिर तूती ने इसमें 3 अंडे दिए। वो बहुत खुश थे और अंडों की खूब हिफाजत कर रहे थे। एक दिन एक काला सांप दरख्त पर चल आया। वो अंडों की खुशबू सूंघ कर घोंसले की तरफ बढ़ने लगा। तोता घबरा गया, मगर हिम्मत न हारी। वो जोर जोर से चीखा ताकि सबको खबरदार करे। करीब ही बंदर बैठा था, इसने फौरन रद्द-ए-अमल दिया और दरख्त हिलाया। सांप नीचे गिर गया और भाग गया। तोते और तूती ने शुक्र अदा किया कि अंडे महफूज रहे। सबक: हिम्मत, होशियारी और दूसरों की मदद से मुश्किल वक्त में भी बचा जा सकता है।